नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, सिर्फ 2 बूंद इस दवा की और खांसी का नामो निशान नहीं रह जाएगा। जब भी कभी हमें फ्लू या खांसी होती है, हम फौरन कोई दवाई या सिरप ढूंढने लग जाते हैं, लेकिन आज हम आपके लिए एक ऐसी औषधि लेकर आए हैं जो खांसी के सिरप से 5 गुना अधिक प्रभावशाली है। शोध में पता चला है कि अनानास का रस एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों के साथ भरपूर है और इसमें एंजाइम बोरोमेलेन पाए जाते हैं जो संक्रमण के उपचार में मदद करते हैं और जीवाणुओं को नष्ट करते हैं। अनानास के रस में मैग्नीज की उच्च मात्रा पाई जाती है, ऊतकों और हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत अहम भूमिका निभाता है। इसके अलावा मैग्नीज वसा और कार्बोहाइड्रेट को पचाने में भी महत्वपूर्ण है। बोरोमेलिन में न केवल सूजन को कम करने की शक्ति है, लेकिन यह भी है कि गठिया जैसी स्थितियों में भी सहायक होती है ये। जी हाँ, इसमें ये गुण भी है कि ये गठिया को भी दूर करती है। इस सिद्धांत को सूजन और नाक की सर्जरी या चोट की वजह से साइनस की सूजन के उपचार के दौरान एक जर्मन चिकित्सक द्वारा सिद्ध किया गया था। बाजार में अनानास के जूस आसानी से मिल जाते हैं, पर आप इसको घर पे ही तैयार करें तो ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। अब आइए जानते हैं कि आप खांसी के लिए अनानास का जूस कैसे तैयार करेंगे। सबसे पहले तो आपको चाहिए होगा 1 कप ताज़ा अनानास का जूस, 1 बड़ा चम्मच ऑर्गेनिक शहद, ध्यान रखें आपको शुद्ध मिले तो ही अच्छा होता है, 1 टुकड़ा अदरक का 3 इंच, 1/2 छोटी चम्मच यानी कि आधा चम्मच लाल मिर्च चाहिए आपको, और 1/4 कप नींबू का जूस चाहिए थोड़ा सा। अब तैयार करने की विधि जानते हैं। सभी चीज़ों को मिक्सर में डालकर अच्छी तरह से जूस बना लें। आप चाहें तो स्वाद के लिए 2-4 पुदीने की पत्तियां भी डाल सकते हैं इसमें। आपकी औषधि तैयार है। इसको दिन में 3 से 4 बार 1/4 कप इस्तेमाल करें, आपको फ़ायदा होगा। आपकी खांसी कहाँ गायब हो गई आपको भी पता नहीं चलेगा। जी हाँ, अगर आप खांसी से पीड़ित हैं तो ये रोग आपका दूर हो जाएगा इसकी सहायता से। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।